आधे भारतवासियों को नहीं पता कि वो जिस टोल प्लाजा पे टोल टैक्स भर रहे हैं वो असली है कि नकली। नहीं, मजाक नहीं कर रहे हैं, सच्ची में। एक तो पता नहीं सरकार इतने टोल प्लाजा लगा के इतना टैक्स वसूल के करेगी क्या उसका। बाकी सच्ची में कई सारे नकली टोल प्लाजा चलते पकड़े गए, जैसे भी गुजरात के मोरबी में पकड़ा गया था, वो 1.5 साल से चल रहा था। उसके अलावा 2015 में राजस्थान में, 2017 में तमिलनाडु में, ऐसे करके कई जगह नकली टोल प्लाजा पकड़े गए। तो टैक्स भरने से पहले देख लेना असली है कि नहीं। बाकी तुम्हें नहीं लगता कि अभी टोल प्लाजा कुछ कम है? मतलब हर एक गली में होना चाहिए, तब मजा आएगा। और हाँ, वीडियो को ज्यादा शेयर न करना, तुम लोग इतना दबाव शेयर करते हो, कहीं नेता वेता तक पहुंच गए तो और लो।